हेलो दोस्तों, मैं हिमांशु आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल अमेजिंग हिंदी फैक्ट्स पे। दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि फ़ोन को एयरप्लेन मोड में कैसे उसका नेट यूज़ करते हैं और कैसे किसी के पास फ़ोन करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों का ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए आज इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर साइड में कॉर्नर में आप लोग देख सकते हैं कि फ़ोन मेरा एयरप्लेन मोड में है। मेक श्योर करने के लिए यहाँ पर गूगल ओपन करके यहाँ पर हम लोग सर्च कर लेते हैं, फेसबुक सर्च कर लेते हैं, देखते हैं फेसबुक ओपन होता है या नहीं होता है। दोस्तों, यहाँ पर देखिए लिख रहा है दोस्तों एयरप्लेन मोड इज़ ऑन, इसलिए यहाँ पर फेसबुक ओपन नहीं हो रहा है दोस्तों। तो चलिए हम लोग बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद से अपने डायलर को ओपन करेंगे। डायलर को ओपन करने के बाद से एक यूनिक कोड एंटर करेंगे। सो आप लोग यूनिक कोड बहुत गौर से देखिएगा दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हैज स्टार दबाते ही फ़ोन इन्फॉर्मेशन खुल जाएगा। तो दोस्तों ध्यान से यहाँ पर हैज और स्टार दबाइए। यहाँ पर देखिए फ़ोन इन्फॉर्मेशन ओपन हो चुका है। फ़ोन इन्फॉर्मेशन पे आप क्लिक कीजिए और नीचे यहाँ पर दे रहा है दोस्तों सेलुलर रेडियो पावर। सिर्फ और सिर्फ इसी को ओपन करना है, कोई और सेटिंग्स को नहीं छेड़ना है, वरना आपके फ़ोन के साथ दिक्कतें आ सकते हैं। इसलिए केवल सेलुलर रेडियो पावर को ही ओपन कीजिए और ओपन करके आप बैक आ जाइए, यानी कि होम स्क्रीन पर आ जाइए। और फिर से हम लोग देखिए सेलुलर रेडियो पावर ओपन करते ही व्हाट्सएप के हमारे मैसेज आने लगे। फिर से हम लोग गूगल ओपन करते हैं। गूगल ओपन करने के बाद से फिर फेसबुक सर्च करते हैं, देखते हैं फेसबुक खुलता है या नहीं खुलता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एयरप्लेन मोड में ही मेरा फेसबुक खुल चुका है। और यहाँ पर फेसबुक के पर्सनल साइट को खोल कर देखते हैं, मेक श्योर करने के लिए कि खुलता है या नहीं खुलता है। देखिए यहाँ पर फेसबुक का पर्सनल ऑफिशियल जो साइट है वो भी खुल चुका है। दोस्तों, अब हम लोग बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद से देखते हैं कि एयरप्लेन मोड में क्या किसी का फ़ोन आता है या नहीं आता है। यहाँ पर देखिए मैं अपने दूसरे फ़ोन से फ़ोन कर रहा हूँ, ये देखिए रिंग बज रही है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, फ़ोन आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, आज आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा लाइक करें और कमेंट कर ज़रूर बताएं। और दोस्तों अपनी राय ज़रूर दें कि आगे मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाकर आप लोगों को भेजूं। थैंक यू दोस्तों, और सब्सक्राइब करना ना भूलें।